हेलो सभी दोस्तों का स्वागत हमारे इस फैराडे इरा यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि फैराडे इरा मोबिलिटी ये एक सुपर कार सेगमेंट में एंट्री लेने जा रहा है। और ये सुपर कार जो बनेगी वो यूनाइटेड अरब ऑफ इमिरेट्स यूएई यहाँ पे बनेगी। और ये वहाँ से इंपोर्ट की जाएंगी फॉर इंडिया। सो बने रहिए हमारे इस फैराडे इरा यूट्यूब चैनल पे। आपको डेली अपडेट्स मिलती रहेंगी रिलेटेड टू आवर सुपर प्रोडक्ट, दैट इज़ आवर सुपर कार। एंड डेफिनेटली दिस कार विल बी public affordable so that every Indian can be see the dream for our incoming supercar by the Faraday era. Okay, we are going to stop here. Keep connected with us. Thanks a lot.